आपको सिग्निफिकेंस इसकी बताऊंगा कार्डियक साइकिल की सिग्निफिकेंस है क्या। जस्ट पहले थोड़ा सा आपको लाइट रखने के लिए मैं पहले खुद मेहनत कर लूँ, समझा दूँ आपको, फिर प्रॉपर स्टार्ट दें ताकि आप फिर थोड़ा रेस्ट भी मिल जाएगा ना आपको, कि जो आपके हाथ थके हैं वो उनको थोड़ा रेस्ट मिल जाएगा। ठीक है, पहले आप थोड़ा सा सुन लीजिए, इंजॉय कीजिए साइकिल को, फिर मैं लिखाना शुरू करूँगा आपको। देखिए ये यहाँ पे मैं हार्ट ड्रॉ करूँगा, ये अगर आप ड्रॉ करना चाहें तो करके फिर आप आराम से रेस्ट कर सकते हैं। ये राइट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट एट्रियम और ये राइट लेफ्ट वेंट्रिकल, ये पल्मोनरी ट्रंक, आप जानते हैं जो पल्मोनरी ट्रंक होते हैं बॉडी में कहाँ होगा, एंटीरियरली। बॉडी में कहाँ मिलेगा आपको, एंटीरियरली। इसके पोस्टीरियरली असेंडिंग एओर्टा होगा, इसके पोस्टीरियरली क्या मिलेगा आपको, असेंडिंग एओर्टा। अब देखिए बॉडी के हिसाब से देखिए एओर्टा कहाँ चला गया, राइट पे, पल्मोनरी ट्रंक कहाँ चला गया। वैसे तो लोग ये समझते हैं ना कि पल्मोनरी ट्रंक राइट पे होगा, राइट हार्ट से जो ओरिजिनेट करे, एओर्टा लेफ्ट हार्ट से ओरिजिनेट करे तो लेफ्ट पे होगा। ये अंडरस्टैंडिंग है ना, बॉडी में ऐसा नहीं, एग्जाम में क्वेश्चन नहीं। ठीक है, डायग्राम में मैंने समझा दिया आपको। अगर आपसे कहा जाए कि जो पल्मोनरी ट्रंक है उसकी लोकेशन के 5 ऑप्शनों किसे क्लिक करेंगे, एंटीरियर एंड लेफ्ट। देखिए एंटीरियर एंड लेफ्ट। अगर आपसे कहा जाए लोकेशन ऑफ असेंडिंग एओर्टा इन थोरेसिक कैविटी तो आंसर क्या करेंगे, पोस्टीरियर एंड राइट। दोनों एग्जाम में क्वेश्चन। ठीक है, अब ये आपके पास क्या है, आर्च ऑफ एओर्टा। और आप जानते हैं ये आपका राइट पल्मोनरी ट्रंक है और ये आपका लेफ्ट पल्मोनरी ट्रंक है। तो ये जो ये राइट पल्मोनरी आर्टरी और ये लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी, जो राइट पल्मोनरी आर्टरी है वो आपके एओर्टा के पोस्टीरियर है, ये आपके एओर्टा के पोस्टीरियर है। ठीक है, जो लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी है, सॉरी राइट पल्मोनरी आर्टरी, वो असेंडिंग एओर्टा के पोस्टीरियर है। ठीक है, तो आर्च ऑफ एओर्टा और लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी के दरमियान में जंक्शन है ना, इस जंक्शन को क्या कहते हैं, जानते हैं क्या कहते हैं, डक्टस आर्टरियोसिस। ड्रॉ करना इसको, फिर बाकी बातें मैं आपसे करूँ। बस इतना ड्रॉ करना है, फिर बाकी बातें मेरे करने वाली हैं, आपके सुनने वाली हैं, लिखने वाली बातें हम बाद में करेंगे। देखिए मैंने जिस तरह से बॉडी में पाया जाता है पल्मोनरी ट्रंक और असेंडिंग एओर्टा, वो ये मैंने उसी हिसाब से ड्रॉ किया ताकि एग्जाम में 2 क्वेश्चन आपके कवर हो जाए। ठीक है ये आपका थोरेसिक एनाटॉमी का पार्ट, लेकिन यहाँ मैं डिस्कस इसलिए किया क्योंकि डायग्राम बन रही, ये 2 क्वेश्चन आपको हम समझा देंगे एग्जाम में। अगर आपसे कहा जाए कि जो आपका पल्मोनरी ट्रंक है उसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या थोरेसिक कैविटी में, तो आंसर क्या होगा, एंटीरियर एंड लेफ्ट टू असेंडिंग एओर्टा। और अगर आपसे कहा जाए असेंडिंग एओर्टा की एग्जैक्ट लोकेशन थोरेसिक कैविटी में तो क्या बताएंगे आप, पोस्टीरियर एंड राइट टू द पल्मोनरी ट्रंक, पोस्टीरियर एंड राइट टू द पल्मोनरी ट्रंक। ये चीज क्लियर हो गया, एग्जाम में क्वेश्चन है। फिर अगर आपसे कहा जाए डक्टस आर्टरियोसिस इन 2 मेन आर्टरीज को आपस में कम्युनिकेट करवाई तो आंसर क्या होगा, आर्च ऑफ एओर्टा के किसी से कम्युनिकेट करवाएगी, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन है। यहां तक अंडरस्टैंड कर लिया आपने, ड्रॉ कर ली डायग्राम यहां तक आपने। जब ड्रॉ कर लें फिर बताइए, फिर मैंने कुछ चीजें कन्वे करनी है आपको, बस ड्रॉ करके आपने बस चीजें सुननी है आपने। जी हो गया ड्रॉ। मुझे बताइए इस पूरी डायग्राम में टोटल वेल्स कितने वेल्स हैं, 4। कौन कौन से, इसको क्या कहेंगे, ट्राइकस्पिड वेल्व, इसको क्या कहेंगे, पल्मोनिक वेल्व, इसका नाम क्या होगा, एओर्टिक वेल्व, इसका नाम क्या होगा, माइट्रल वेल्व। देखिए सब बातें मैं वो पूछ रहा हूँ जो आपको पता है। यहाँ से चीज़ क्लियर हो गया आपको।
अगर मैं आपसे कहूँ कि इन वेल्व्स की एब्नॉर्मलिटी के नाम आते हैं आपको? तो आते होंगे सब, आते हैं ना? अगर मैं आपसे कहूँ इस जो वेल्व की एब्नॉर्मलिटी क्या होगी तो क्या कहेंगे आप? ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन, एओर्टिक स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन, इसकी 3 एब्नॉर्मलिटीज हैं। तीनों पता नहीं आपने? पता है आपको क्या क्या होंगी 3? माइट्रल स्टेनोसिस, रिगर्जिटेशन एंड प्रोलैप्स। कितनी एब्नॉर्मलिटीज मैंने काउंट करवा दी? 4 × 2 8, एक उसके एडिशनल ऐड कर दे तो 9 हो गई ना? 9 एब्नॉर्मलिटीज आपके सामने आ चुकी हैं। अब ये कौन सी एब्नॉर्मलिटी है? इसको क्या कहेंगे? VSD, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। कितनी हो गई? 10। अगर ये ओपन रह जाए तो क्या होगा? पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस, एक वो भी तो एब्नॉर्मलिटी है ना? कितनी हो गई? 11 हो गई आपकी एब्नॉर्मलिटीज। ये चीज क्लियर हो गया आपको? देखिए इस डायग्राम में आपके सामने हर चीज क्लियर है। कितनी एब्नॉर्मलिटीज है? देखिए हर वेल्व की 2 एब्नॉर्मलिटीज तो आप जानते हैं, स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन। वहां पे आपने एक एडिशनल एब्नॉर्मलिटी पढ़ी, इसका मतलब माइट्रल प्रोलैप्स। तो बताएं 8 + 1 9 हो गई। VSD, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, ये 10। पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस 11। अच्छा अब जानते हैं इस कंडीशन का नाम क्या है? इस कंडीशन का नाम क्या है? ये एओर्टिक वेल्व से नीचे वेंट्रिकुलर मायोकार्डियम की हाइपरट्रॉफी हो गई ना? आप जानते हैं इसको क्या कहते हैं? HOKM, हुक्म, हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। बताएं कितनी एब्नॉर्मलिटीज होगी? 12 हो गया ना? अच्छा कुछ ऐसी एब्नॉर्मलिटीज याद है आपको कि जिसमें यहां से ओवरफ्लो ब्लड हो? यानी कि हर वो कंडीशन जिसमें आपका ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज करेगा ना, उसमें यहां से ब्लड ज्यादा गुजरेगा। आप जानते हो हाइपरवोलेमिक कंडीशन कहते हैं। और वो कौन सी कंडीशन जिसमें हाइपरवोलेमिया हो जाता है? प्रेगनेंसी, एनीमिया, इसके अलावा हार्ट फेलियर, वॉल्यूम ओवरलोड, हाइपरथायरॉयडिज्म, डिफ्यूज प्रेशर ऑफ द बोन, वेट बेरी, ये सब हाइपरवोलेमिक स्टेट्स हैं। इन सब में जब हाइपरवोलेमिया होगा, यहां से ब्लड ज्यादा गुजरेगा, तो उसको आप हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन कहेंगे आप। अगर आपसे कहा जाए कि हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन, हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन से मुराद ये कि यहां से ब्लड ज्यादा गुजरेगा, यह कि वो तमाम कंडीशन जिसमें एओर्टिक वेल्व से जितना ब्लड गुजरना चाहिए उससे कहीं ज्यादा ब्लड गुजरे, उसको आप हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन कहेंगे आप जानते हैं एनीमिया के अंदर अगर किसी 60 kg, आप जानते हैं 60 kg इंडिविजुअल में टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना होता है? 60 kg इंडिविजुअल में टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना होता है? 5 लीटर। तो अगर इसी बंदे को एनीमिया हो जाए तो कितना हो जाएगा? 7 लीटर तक चला जाएगा। आप जानते हैं 60 kg फीमेल में ब्लड वॉल्यूम 5 लीटर, अगर इसी फीमेल को प्रेगनेंसी हो जाए तो ब्लड 5 लीटर से 7 लीटर पर चला जाएगा। तो एनीमिया इज अ हाइपरवोलेमिक स्टेट, प्रेगनेंसी इज अ हाइपरवोलेमिक स्टेट, हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन। देखिए प्रेगनेंसी के अंदर भी हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन हो जाएगी, एनीमिया में भी हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन होगी, हाइपरथायरॉयडिज्म के अंदर भी हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन, वेट बेरी के अंदर भी हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन, और इसके अलावा किसमें? डिफ्यूज प्रेशर डिजीज ऑफ द बोन। 5 कंडीशन बोली मैंने आपको, सब बातें मैं लिखाऊंगा आपको, बस मैं भी कुछ पॉइंट्स कन्वे कर रहा हूँ आपको। ये वो तमाम कंडीशन जिसमें यहाँ से ब्लड ज़्यादा गुजरेगा उसको कहेंगे हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन। तो 5 कंडीशन बोली मैंने, कौन सी? एनीमिया, प्रेगनेंसी, हाइपरथायरॉयडिज्म, वेट बेरी में हार्ट फेलियर हो जाते हैं, और नंबर 5 डिफ्यूज प्रेशर डिजीज ऑफ द बोन। इससे पहले कंडीशन कितनी काउंट की थी हमने? 13 + 5 कितनी हो गई? 18 हो गई ना? अब मुझे बताइए, यहाँ पे तो मैंने डायग्राम के अंदर राइट और लेफ्ट एटी को दूर दूर ड्रॉ किया मैंने, वैसे कैसे होते? ऐसे नहीं होता। राइट और लेफ्ट एटी आपस में जुड़े तो दरमियान में इंटर सेप्टम होता है, अगर उसमें सुराख हो तो ASD। तो ये भी तो एब्नॉर्मलिटी, कितनी एब्नॉर्मलिटीज होगी? 90। काउंट कर लिया आपने? अच्छा मुझे बताइए, जितनी भी 19 कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज हैं, जब इनमें ब्लड यहाँ से पास करेगा तो नॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देगी या एब्नॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देगी? एब्नॉर्मल। तो उस एब्नॉर्मल हार्ट साउंड को कहेंगे क्या आप? मर्मर। तो आप जानते हैं मर्मर्स की टाइप्स कितनी? ओनली 6। एब्नॉर्मलिटीज कितनी काउंट की मैंने? 19। और टोटल मर्मर्स हैं कितनी? 6। वो जो 6 मर्मर्स है ना, उनमें से 3 मर्मर्स आपकी सिस्टली में, 2 मर्मर आपकी डायस्टली में, और 1 मर्मर ऐसी जो सिस्टली डायस्टली दोनों में सुनाई देती। ठीक है, ये मैंने आपको कार्डिक एब्नॉर्मलिटी कितनी काउंट करवाई? 19। और हर एब्नॉर्मलिटी में जब ब्लड पास करेगा तो आपको एब्नॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देगी, और उस एब्नॉर्मल हार्ट साउंड का नाम क्या होगा? मर्मर।
और टोटल मेंबर्स हैं कितनी 6, और उनमें से 3 मेंबर्स किस फेज में सुनाई देंगे आपको सिस्टली के दौरान, और 2 मेंबर्स डायस्टली के दौरान, और 1 मेंबर सिस्टली और डायस्टली दोनों में सुनाई देगी। और आप जानते हैं जो मेंबर सिस्टली और डायस्टली दोनों में सुनाई दे उसकी आवाज़ कैसे होती है? कभी गूंज ज़्यादा हो गई, कभी गूंज स्लो हो गई। तो बताएं ऐसी आवाज़ कहाँ से सुनाई देती है? मशीन में से। तो इसका नाम क्या होगा? मशीनरी मरमर। तो इसका मतलब है जो मशीनरी मरमर है, जो मशीनरी मरमर है वो सिस्टली और डायस्टली में। देखिए जब आवाज़ ज़्यादा हो रही है वो सिस्टली होगी, जब आवाज़ कम हो रही है वो डायस्टली होगी। सिस्टली में आवाज़ ज़्यादा क्यों, डायस्टली में आवाज़, वो मैं बाद में डिस्कस करूँगा आपसे, ठीक है। तो ये मशीनरी मरमर, तो ये एक ऐसी मरमर है जो सिस्टली डायस्टली दोनों में सुनाई देती है, उसको मशीनरी मरमर कहते हैं। उसकी आवाज़ जब आप ऑस्ट्रेलिया में ऐसे जैसे मशीन की आवाज़ सुनाई देती है। 3 मेंबर सिस्टली में होंगे, उसको सिस्टोलिक मेंबर कहेंगे, 3 आपको डायस्टोलिक में, उसको डायस्टोलिक मेंबर्स कहेंगे। टोटल 6 मेंबर्स हैं। एब्नॉर्मलिटीज कितनी? तो इसका मतलब है एक मेंबर एक ही एब्नॉर्मलिटी में सुनाई देगी या एक से ज़्यादा एब्नॉर्मलिटी में? एक से ज़्यादा एब्नॉर्मलिटी में। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? यानी कि मोर देन 1 कार्डिक एब्नॉर्मलिटी विल हैव सेम मेंबर, कह सकते हैं ना। या इसको इस तरह से देख रहे हैं या इसको इस तरह से देख रहे हैं, तो बात तो एक ही है ना। अगर आप ऐसे कहेंगे जी एक मेंबर एक से ज़्यादा कार्डिक एब्नॉर्मलिटी में सुनाई दी जा सकती है, तो ये भी तो कह सकते हैं मोर देन 1 कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज विल हैव सेम मेंबर, ये भी तो कह सकते हैं ना। सो मोर देन 1 कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज विल हैव सेम मेंबर। जैसे मैं आपके सामने जो सिस्टोलिक मर्मर्स है ना, सिस्टोलिक मर्मर में से एक मर्मर का नाम है पैन सिस्टोलिक मर्मर। सिस्टोलिक मर्मर में से एक मर्मर का नाम है पैन सिस्टोलिक मर्मर। और आप जानते हैं जो पैन सिस्टोलिक मर्मर 3 एब्नॉर्मलिटी के अंदर सुनाई देती है आपको। वो 3 एब्नॉर्मलिटी कौन सी मैं बोलूँगा, जैसे ये रटा ही होगा, ठीक है। सो रटे वाली बात में आपसे करूँ, कॉन्सेप्ट वाली बात में करूँगा। वो कौन सी 3 कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज हैं जिसमें पैन सिस्टोलिक मर्मर सुनाई देगी? उनमें से एक का नाम है ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, सेकेंड है माइट्रल रिगर्जिटेशन, और थर्ड है वीएसटी। इन तीनों एब्नॉर्मलिटी के अंदर सेम मर्मर सुनाई देगी। देखिए जब आपने एग्जाम के करीब रटा तो मार लेते हैं, उसके बाद जब जैसे ही नॉलेज थोड़ा सा आगे पीछे होता है तो फिर आपसे कोई राउंड में पूछे भाई बताएं पैन सिस्टोलिक मर्मर का डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या है, या आपसे कोई पूछे माइट्रल रिगर्जिटेशन में मर्मर क्या सुनाई देगा, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन में मर्मर क्या सुनाई देगा, वीएसटी मर्मर क्या होगा, तो बाज़ दफ़ा जो तुक्का सही चल जाता है, बाज़ दफ़ा आप गलत बता देते हैं। तो ये मुश्किल है ना। तो इस मुश्किल को ओवरकम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? उसी मुश्किल को ओवरकम करने के लिए ही कार्डिक साइकिल स्टार्ट। ये जो जितनी भी मैंने मर्मर्स बताई हैं ये कोई रटा नहीं है, ये सारी कैलकुलेशन है। अगर आपने ये चीज़ कैलकुलेट करनी हो किस कार्डिक एब्नॉर्मलिटी में कौन सी मर्मर ऑस्कलेट होगी, तो उसको अंडरस्टैंड करने की कार्डिक साइकिल कॉन्सेप्ट बड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो अगर आपने कार्डिक साइकिल कॉन्सेप्ट बड़ा स्ट्रॉन्ग कर लिया तो फिर आप बॉडी में प्रोड्यूस होने वाली हर तरह की नॉर्मल और एबनॉर्मल हार्ट साउंड ईजिली कैलकुलेट कर लेंगे। देखिए ये तो मैंने अभी 6 मर्मर्स की बात की मैंने। इसके अलावा अगर हार्ट साउंड की बात करें तो हार्ट साउंड में भी S1, S2, S3, S4, फिर S1 की एब्नॉर्मलिटीज हैं, फिर S2 की एब्नॉर्मलिटीज हैं, S3, S2, S3 की एब्नॉर्मलिटीज है ना। फिर इसके अलावा आपने सुना पेरिकार्डियल नॉक, पेरिकार्डियल रब नाम सुना होगा आपने, नाम सुना स्नैप और क्लिक, ये इतनी ज़्यादा एब्नॉर्मल हार्ट साउंड्स है ना। देखिए मैं आपके सामने तमाम हार्ट साउंड के नाम रख रहा हूँ जिसमें नॉर्मल भी होंगी एब्नॉर्मल भी होंगी। S1 हार्ट साउंड, S2 हार्ट साउंड, S3 हार्ट साउंड, S4 हार्ट साउंड, पेरिकार्डियल नॉक, पेरिकार्डियल रब, स्नैप, क्लिक। इसके अलावा पैन सिस्टोलिक मर्मर, अर्ली सिस्टोलिक मर्मर, इसके अलावा लेट सिस्टोलिक मर्मर, अर्ली डायस्टोलिक मर्मर, मिड डायस्टोलिक मर्मर, मशीनरी मर्मर, ये जितनी भी एब्नॉर्मलिटीज बोली मैंने, तो इनको अगर याद करें तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या? कार्डिक साइकिल का कॉन्सेप्ट। अगर आपने कार्डिक साइकिल कॉन्सेप्ट प्रॉपर्ली अंडरस्टैंड कर ली तो फिर जितनी भी मैंने नॉर्मल प्लस एबनॉर्मल हार्ट साउंड बताई हैं सब इजीली कैलकुलेट कर लेंगे आप। अगर आपको 10 दिन से सोने का टाइम ना मिला हो और आपको 10 दिन बाद सोने का टाइम दिया जाए और एकदम से उठा के पूछा जाए कि जनाब बताइए कि एओर्टिक स्टेनोसिस में कौन सा मर्मर होगा, हुक्म के अंदर कौन सा मर्मर होगा, माइट्रल स्टेनोसिस रिगर्जिटेशन प्रोलैप्स के अंदर कौन सा मर्मर होगा, पल्मोनरी स्टेनोसिस रिगर्जिटेशन में कौन सा मर्मर होगा, वीएसडी एसी में कौन सा मर्मर होगा, पेटेंट डक्टस आर्टरीज में कौन सा मर्मर होगा, स्नैप कहाँ मिलेगी, क्लिक कहाँ मिलेगी आपको, ठीक है। इसके बाद रब कहाँ मिलेगी, नॉक कहाँ मिलेगा आपको, S1, S2, S3, S4 हार्ट साउंड बेस्ट ऑस्कलेटेड कहाँ होंगी, किन कंडीशन में मिलेंगी, किन वेल के क्लोजर से S1, S2 मिलेगी, किसमें आपको S3, S4 मिलेगी, ये सब चीजें हैं ना डिस्कस करेंगे। इन सब का आंसर कब मिल पाएगा? जब आपकी कार्डिक साइकिल बड़ी स्ट्रांग होगी। तो अब हेडिंग दीजिए कार्डिक साइकिल। आप समझिए कार्डिक साइकिल पढ़ना क्यों जरूरी है? तो कार्डिक साइकिल पढ़ना इसलिए जरूरी है ताकि ये तमाम मुश्किलात आपकी आसान हो जाए। तो इसलिए कार्डिक साइकिल को बहुत अच्छा से मेमोराइज करना है। कुछ बातें आज करेंगे, बाकी बातें इंशाल्लाह कल करेंगे। हेडिंग दीजिए कार्डिक साइकिल की। कार्डिक साइकिल मुझे बताइए 1 मिनट 60 सेकेंड के अंदर, 1 मिनट 60 सेकेंड ही होते हैं, हार्ट कितनी दफा बीट करते हैं?
72, ऐसे ही यानी 60 सेकेंड में कितनी हार्ट बीट्स आती हैं? 72 बीट्स आती हैं। तो अगर आपने एक बीट का टाइम पीरियड कैलकुलेट करना तो कर लेंगे आप। कैसे करेंगे आप? कैसे करेंगे? 60 डिवाइड बाय 72, आंसर क्या होगा? 0.8 सेकेंड। तो एक कार्डियक साइकिल का टाइम पीरियड कितना होगा? 0.8 सेकेंड, 0.8 सेकेंड। ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया आपको? यानी कि 60 सेकेंड में आपको 72 हार्ट बीट्स मिल रही है ना। तो अगर मैं आपसे कहूँ एक हार्ट बीट का टाइम पीरियड कैलकुलेट करके बताएं, सिंपल मैथमेटिक है कि 60 सेकेंड को 72 से डिवाइड कर दीजिए, आंसर 0.8 सेकेंड है। यानी एक सेकेंड 0.8 सेकेंड में कार्डियक साइकिल कंप्लीट हो जाएगी आपकी। और आप जानते हैं इस कार्डियक साइकिल